गुड आफ्टरनून ऑल. वी विल बी स्टार्टिंग आवर सेशन ऑफ माइक्रो प्रोसेसर्स विच वी हैव कंटिन्यूड इन द लास्ट क्लास. सो इफ यू हैव एनी क्यूरीज आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू काइंडली पुट दोज क्यूरीज ऑन द चैट बॉक्स सो दैट वी विल बी एबल टू रिजॉल्व दोज थिंग्स. एंड ऑल्सो वी आर अपलोडिंग दिस वीडियोज ऑन यूट्यूब. सो इफ यू हैव एनी क्यूरीज यू कैन पुट इट ऑन व्हाट्सएप ग्रुप और also on the comment of YouTube itself. So kindly go through those YouTube videos. They are going to help you in your academics itself. So yes, we have started with this introduction of 8085 microprocessor. Just we will quickly brush up what we have started in the last class. So we have done this. We have going to learn all those things. Then we have given you I have given you the introduction of microprocessor 8085. क्या होता है उसमें 8085 8 bit का microprocessor है. उसको कितना power supply लगता है, कितने frequency पे काम करता है और कितने transistors उसमें inbuilt है, NMOS technology use की गई है, instructions कितने हैं. There are in all 74 instructions on bulk, मतलब 74 instructions specifically है, but उसको हम लोग आगे बढ़ाकर यानी उसमें एक जैसी इंस्ट्रक्शंस बहुत सारी है, तो वो सब इंस्ट्रक्शंस को जब हम लोग क्लब करते हैं तो वो अराउंड 206 इंस्ट्रक्शंस होती है. तो ये सब चीजें वहां है, ये हम लोग देख चुके हैं. देन वी हैव स्टार्टेड विद द पिन कॉन्फ़िगरेशन. ये हम लोगों ने पढ़ा था पिन कॉन्फ़िगरेशन 8085. मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी में लेता हूँ इसको. ये सब चीजें हम लोगों ने देखी थी पिन कॉन्फ़िगरेशन में. हम लोगों ने ब्लॉक लेवल पर पिन कॉन्फ़िगरेशन देखी थी. इसमें किसी को अगर कोई डाउट है या प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हो. फिर इसके बाद वी हैव स्टार्टेड विद द पिन एग्जैक्ट पिन कॉन्फ़िगरेशंस ऑफ 8085, जहां मैंने आपको ये बताया था कि पिन नंबर 20 ऑन द फर्स्ट लाइन द लास्ट पिन इज सपोज टू बी ग्राउंड एंड इन द सेकेंड लाइन दैट इज द अपर मोस्ट हाइएस्ट पिन नंबर इज सपोज टू बी द प्लस वीसीसी. सो दिस इज 20 पिन एंड प्लस वीसीसी इज द 40th पिन. Then we have started on the left hand side, that is from pin number 1 to 20. Coming from down to upward, we have 19 to 12 as AD0 to AD7. Similarly, on right hand side, we have started from 21 to 28. So it is A8 to A15. So remember this. So 8, 16 plus 2, 18 pins are there, and pin number 1 and 2 are crystal X1 and X2. Then we have reset out pin number 3, serial input and output signal, that is SOD and SID, that is serial input output data and serial input data. Then we have 5 traps. So traps RST 7.5, RST 6.5, RST 5.5, interrupt, these are 5 interrupts, and then interrupt acknowledge. So left hand side pins are complete. On the right hand side from 21 to 28 we are having A8 to A15. Then we have on 29th pin SO, that is status, 30th pin ALE, address latch enable. Then 31 and 32 are read bar and write bar and read bar respectively. S1 is the second status line. Then the 34th pin is input output oblique memory bar. 35th is ready. 36th is reset in. 37 is clock out. 38 and 39 are direct memory access, that is for hold and hold acknowledge. And the last pin 40th is the plus VCC. This is what we have studied in the last class. So this was the bus structure, how it is being multiplexed. So that is shown over here. So we are having AD0 to AD7 over here. Now these data, these address bus is being sometimes used by for the address as well as sometimes it is used for the data. So that is being controlled by this address latch enable signal. Now in the timing diagram, we are going to show you these things. So remember this, where is address latch enable and how it is going to control the address and data bus respectively, consecutively, wherever and wherever it is required. Right. So this was, we have completed this much. We have completed in the last class. Now today, again, we are going to go for the architecture of 8085. Right. So in that architecture, what we are going to continue is, say this is the actual architecture of 8085. We are going to revise this now.
I need to tell you that this is inside the 8085 IC. ये जितना भी आपको दिख रहा है ये ब्लॉक लेवल पर पढ़ाया जा रहा है और ये ब्लॉक लेवल पर अंदर 8085 के IC के अंदर इनबिल्ट है। जब हम लोग पावर स्विच ऑन करते हैं माइक्रो प्रोसेसर किट का तब 8085 में कुछ नहीं होता, ब्लैंक होता है। जितना भी डेटा है वो मेमोरी में स्टोर होता है और माइक्रो प्रोसेसर वो मेमोरी से डेटा लेकर कुछ प्रोग्राम्स रन करता है और उसके बाद हमारे को एक डिस्प्ले आता है जिसमें जिसको हम लोग बोलते हैं स्पेक 85 दिखता है, जो मैंने आप लोग लास्ट क्लासेस में दिखाया था। तो ये स्पेक 85 जो है इट इज ऑल्सो अ प्रोग्राम विच इज रिटन इन साइड द मेमोरी इटसेल्फ, यानी वो ऑलरेडी लिखा हुआ है। इट इज एज गुड एज जब हम लोग एक पीसी ऑन करते हैं तो हमारा सामने का जो स्क्रीन होता है वो स्क्रीन पर विंडोज आते हैं अलग अलग। एक्चुअली वो क्या करता है, इंटरनल कुछ प्रोग्राम्स होते हैं वो प्रोग्राम्स वो रन करता है। जब हम लोग स्टार्ट करते हैं तो इनिशियली माइक्रो प्रोसेसर में कुछ नहीं होता, माइक्रो प्रोसेसर मेमोरी से वो डेटा लेता है और उसको रन करता है, वेरियस प्रोग्राम्स रन करता है, उनके विंडोज में आइकन्स ओपन करता है और उसके बाद वो चेक करता है कि एक्सटर्नल और पेरिफेरल डिवाइसेस कितने अटैच है, कितने लोग काम कर रहे हैं, वो सब पूरा चेक करके हमको एक लास्ट के विंडो देता है जहां पर हमारा कंट्रोल या हमारा वर्किंग शुरू होता है। सेम इज द केस फॉर हम फॉर दिस 8085 में इंटरनली कुछ नहीं होता जब हम स्टार्ट करते हैं, बट वो मेमोरी से डेटा लेकर कुछ प्रोग्राम्स रन कर ये स्पेक 85 जो है ये डिस्प्ले करता है, which implies that now our 8085 microprocessor is ready to use, right? Am I audible? Okay, so we'll start with this architecture 8085. This is inside inbuilt inside the 8085 IC chip, right? This is what I need to tell you. So if you are able to see, these are a block level diagram where we are expecting to show you all sorts of blocks. Like, so here the on the right hand side, if you are able to see, there are, this is a block of registers. So registers are B, C, D, E, H, L. These are 8-bit registers, implies that they are having 8-bit storage capacity. 8-bit data hum log is par temporarily store kar sakte hai. Isliye ye registers yahan diye hue. जब कभी भी हम लोग एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करते हैं या इंस्ट्रक्शन प्रोग्राम में लिखते हैं तब हमको एक्चुअली पता होना चाहिए कि ये माइक्रो प्रोसेसर के आर्किटेक्चर में क्या चेंजेस होने वाले। व्हेन आई से MVI A03 मतलब 03, ये जो डेटा है ये डेटा एक्यूमुलेटर में आने वाला है, ये हमको हमारे दिमाग में आना चाहिए, इसलिए हम लोग ये आर्किटेक्चर पढ़ रहे हैं। सो ये आर्किटेक्चर में हमारे पास जो रजिस्टर्स है यूज करने के लिए, टेम्परे रजिस्टर्स जो है वो है बी सी डी ई और एच एल, ये 6 रजिस्टर्स है। इन रजिस्टर्स को आप रजिस्टर पेयर जैसा भी यूज कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट हमारे पास जो पेयर्स रहने वाले हैं वो कौन से होंगे, बी सी डी ई और एच एल, ये पेयर्स है। तो जब हम लोग 16-bit का डेटा प्रोसेस करते हैं तब हम लोग ये 8-8-bit के रजिस्टर्स को पेयर करते हैं एंड वी यूज दैम फॉर अ 16-bit डेटा like BC, DE और HL। अब स्पेसिफिकली इसमें मेंशन करने लायक बात यह है कि HL जो ये रजिस्टर पेयर है इसमें हम लोग हमेशा मेमोरी का एड्रेस स्टोर करने वाले हैं। जब कभी भी हम लोग मेमोरी रिलेटेड इंस्ट्रक्शन यूज करेंगे तो सबसे पहले उसका एड्रेस जो होता है वो हम लोग HL पेयर, रजिस्टर HL पेयर बोला तो 16-bit, ये डेटा हम लोग HL पेयर में पहले स्टोर करेंगे। तो हमने एक प्रोग्राम लिखा है LXI H6050, क्या किया हमने उसमें 6050, ये जो मेमोरी लोकेशन का एड्रेस है ये एड्रेस हम लोगों ने HL पेयर में पहले लोड किया। उसका मतलब होता है लोड इमीडिएट द HL पेयर विद द 16-bit डेटा, ये ऐसा पूरा है उसका LXI HL, ये इंस्ट्रक्शन हम लोग धीरे धीरे पढ़ने वाले, राइट तो ये एक HL का रजिस्टर पेयर है। फिर उसके बाद है SP, ये भी 16-bit रजिस्टर है। नाउ रजिस्टर यू अंडरस्टैंड, रजिस्टर मींस एक रजिस्टर काय का बना होता है, फ्लिप फ्लॉप का। ऐसे 8 फ्लिप फ्लॉप्स का 8-bit का रजिस्टर बना हुआ है। सो वी आर हैविंग 8-bit फ्लिप फ्लॉप्स ओवर हियर।
सो बी के लिए 8 बिट फ्लिप फ्लॉप रजिस्टर, सी के लिए 8 बिट, डी के लिए 8 बिट, ई के लिए 8 बिट, ऐसा पेयर कर दिया तो बीसी के लिए 16, डी के लिए 16 और एचएल के लिए 16। देखिए कितना सुंदर बना है। उसके बाद स्टैक पॉइंटर ये जो है ये है 16 बिट। अगेन अब ये 16 बिट काई के लिए है, हमको अगर ये रजिस्टर्स किसी और काम के लिए यूज करने हैं और ये 16 ये जो रजिस्टर्स है ये सिर्फ 6 है, इन रजिस्टर का ऑलरेडी यूज हो गया है तो वो जो डेटा है ये इसके अंदर का डेटा हम टेम्परेली कहीं मेमोरी में स्टोर कर सकते हैं, उसका स्पेसिफिक एड्रेस ये स्टैक पॉइंटर पर हम लोग रखते हैं। हम लोग इसको लोड भी कर सकते हैं, इसका भी एक इंस्ट्रक्शन है LXISP, इसको अलग से आप मेंशन भी कर सकते हो प्रोग्राम में, पर एक बाय डिफॉल्ट प्रोग्राम में स्टैक पॉइंटर दिया हुआ है तो उसका जो पहला इनिशियल एड्रेस है वो इस स्टैक पॉइंटर में रहेगा। दिस इज अगेन अ 16 बिट। नेक्स्ट इज द प्रोग्राम काउंटर। ये प्रोग्राम काउंटर क्या करने वाला है, इट इज गोइंग टू कीप द ट्रैक ऑफ द 16 बिट मेमोरी लोकेशन एड्रेस वेयर द प्रोग्राम इज बीइंग केप्ट। जैसे हम लोगों ने 600 पर प्रोग्राम लिखना स्टार्ट किया था, राइट ये आपको याद होगा, तो 600 ये जो पहला इनिशियल एड्रेस है हम लोग लोड करते हैं प्रोग्राम काउंटर में, और हर बार एक एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करने के बाद वो नेक्स्ट मेमोरी लोकेशन का एड्रेस प्रोग्राम काउंटर ट्रैक करता है, यानी प्रोग्राम काउंटर में उसके नेक्स्ट मेमोरी लोकेशन का एड्रेस सेव रहेगा। इतना समझ में आया, तो ये है यहाँ पर। इसके बाद है इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट लैच। अब ये इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट लैच इसी के लिए यूज हो रहा है स्टैक पॉइंटर और प्रोग्राम काउंटर के लिए, क्योंकि हम लोग प्रोग्राम काउंटर हर बार चेंज होने वाला है, क्योंकि हर बार एक इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करने के बाद नेक्स्ट मेमोरी लोकेशन आएगा जहां पर नेक्स्ट ऑपकोड रहेगा। तो ये जो सिचुएशन है, ये जो कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये इसको कंट्रोल करने का काम इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट एड्रेस लैच करता है। फिर इसके बाद है हमारे पास ये 16 बिट का एड्रेस बफर बस एड्रेस, यहाँ पर ये दोनों मिला दिया नीचे का तो 16 बिट का एड्रेस बनेगा, और डेटा एड्रेस बफर को 8-8 बिट में डिवाइड किया है तो 8 बिट का हमारा डेटा लाइन बन जाता है। तो ये डेटा लाइन यहाँ से कनेक्टेड है इंटरनल बस को, ये जितना भी ग्रीन कलर का आपको दिख रहा है दैट इज इंटरनल डेटा बस 8 बिट, यानी इस पे 8 बिट का डेटा किधर भी मूव हो सकता है। मान लीजिए हमको एक्यूमुलेटर से डेटा रजिस्टर बी में स्टोर करना है तो एक्यूमुलेटर से ये 8 बिट का वायर जो जा रहा है वो यहाँ से इधर आएगा और यहाँ पर सेव हो जाएगा, राइट। तो ये 8 बिट की डेटा बस है, आप जितनी भी ग्रीन यहाँ पर देख रहे हो ये इसीलिए कलर में मैंने डायग्राम अपलोड किया है स्लाइड पर, कि आपको पता चले कि ये जितना भी ग्रीन कलर का दिख रहे हैं पाइप्स दे आर 8 बिट डेटा बस। मतलब इसका ये होता है कि 8 वायर्स है, ये 8 वायर्स कंटिन्यूअसली हमारे माइक्रोप्रोसेसर के अंदर घूम रहे हैं, जहां जहां डेटा हमारे को देना है, जहां डेटा प्रोसेस करना है, ये सब का सब काम ये हमारा ग्रीन कलर का 8 बिट डेटा बस करने वाला, इंटरनल डेटा बस बोलते हैं हम लोग उसको, राइट। तो ये जो है ये डेटा ट्रांसफर करने के लिए यूज कर रहे हैं। फिर आप यहां पर आइए, नेक्स्ट इज द एक्यूमुलेटर, ये भी एक रजिस्टर है, ये जनरल पर्पस रजिस्टर जैसा भी काम करता है पर इसको हम लोग स्पेशल रजिस्टर बोलते हैं, क्योंकि ऑल द अर्थमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशंस जितने भी हम परफॉर्म करने वाले हैं उनमें से एक का डेटा हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि एक्यूमुलेटर में रहे, इसीलिए हम लोग उसको स्पेशल रजिस्टर बोलते हैं। बट ऑफकोर्स आप उस एक्यूमुलेटर को आपके हिसाब से भी यूज कर सकते हो, वो एक जनरल पर्पस रजिस्टर जैसा भी काम कर सकता है। इवन जब हमारा हमको डेटा बाहर आउटसाइड वर्ल्ड को देना है या लेना है कहीं से डेटा, जैसे मैंने टेम्परेचर सेंस किया और वो टेम्परेचर सेंस करने के बाद उसको मैंने डिजिटल में कन्वर्ट किया 8 बिट डेटा में, उस 8 बिट डेटा को मैंने अंदर लिया, तो अंदर लेते वक्त, अंदर बोला तो कहां पर, माइक्रो प्रोसेसर में जब मैं लेता हूं तो सबसे पहले डेटा कहां जाता है, ये एक्यूमुलेटर में जाता है। वैसा ही जब मैं ये डेटा आउट करना चाहता हूँ, मैं कहीं राइट करना चाहता हूँ या मुझे लिखना होता है या मुझे प्रिंट निकालनी होती है तो भी एक्यूमुलेटर में वो डेटा होना चाहिए और एक्यूमुलेटर के थ्रू ही बाहर जाएगा। तो याद रखिए, इसीलिए हम एक्यूमुलेटर को एक स्पेशल रजिस्टर बोलते हैं। तो एक्यूमुलेटर इज अगेन अ 8 बिट रजिस्टर, राइट।
फिर उसके बाजू में है एक टेम्पररी रजिस्टर, ये हम यूजर यूज नहीं कर सकता, एक प्रोग्रामर यूज नहीं कर सकता है, इसको सिर्फ माइक्रो प्रोसेसर यूज कर सकता है। ये कब यूज होगा? जब कभी भी हमारा अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन रहेगा दो डेटा के साथ, तो एक डेटा बाय डिफॉल्ट तो हम लोग बोल रहे हैं कि एक्यूमुलेटर में रहेगा, दूसरा डेटा जो भी है दैट डेटा शुड कम फर्स्ट इन द टेम्पररी रजिस्टर, मतलब वो जो दूसरा डेटा है वो टेम्पररी रजिस्टर में आएगा और फिर उसके बाद इन दोनों डेटा का प्रोसेसिंग यहाँ अर्थमेटिक और लॉजिकल यूनिट, ये जो ब्लॉक है इसमें होगा, समझ में आया। और उसके बाद जो भी रिजल्ट आ रहा है, ये दोनों का अर्थमेटिकल लॉजिकल ऑपरेशन होने के बाद जो भी डेटा आएगा, दैट डेटा इज सपोज टू स्टोर अगेन बैक टू द एक्यूमुलेटर, मतलब ये डेटा कहां जाके स्टोर होगा? वापस एक्यूमुलेटर में स्टोर होगा। तो हमारा रिजल्ट जो भी आने वाला है दैट इज बीइंग स्टोर्ड इन द एक्यूमुलेटर, इसीलिए हम लोग एक्यूमुलेटर को एक स्पेशल पर्पज रजिस्टर बोलते हैं, राइट। फिर उसके बाद है अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन यूनिट, इसका एक सुंदर सा ब्लॉक है, इसमें हर प्रकार के एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट और एंड सभी लॉजिकल ऑपरेशन इसके अंदर परफॉर्म होते हैं। ये एक अंदर बहुत ही खूबसूरत सर्किट है, इसको हम लोग ALU का सर्किट बोलते हैं। हमारे पास पहले जब हम लोगों ने स्टार्ट किया था तो एक अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट का प्रैक्टिकल है हमारे पास बना हुआ, उसकी एक किट है जिसपे हम लोग 4 बिट का डेटा प्रोसेस कर सकते हैं। इसको हम लोगों ने अलग अलग कोड दिए हैं, एक कोड दो तो वो एडिशन करेगा, दूसरा कोड दो तो वो सब्ट्रैक्शन करेगा, तीसरा कोड दो तो इंक्रीमेंट करेगा, ऐसे डिफरेंट प्रकार के अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशंस करने के लिए एक पर्टिकुलर कोड जनरेट होता है एंड दैट कोड इज सपोज टू बी गिवन टू दिस ALU एंड दैट इज गोइंग टू परफॉर्म। So this is over there. उसके बाद मैंने आपको flags के बारे में बताया था। Now these are called as status flags. Arithmetic और logical operation होने के बाद status flags में क्या changes रहते हैं? ये बताने का काम हम लोग ये flag register करता है। Again this flag register is a 8-bit, पर इसमें हमारे सिर्फ 5 registers ही use होते हैं। So 5 data है: sign flag, carry flag, auxiliary carry flag, parity flag और zero flag. ऐसे 5. वो उसका मैंने आप लोगों को डायग्राम दिखाया था, तो हम लोग उस पर फिर से आएंगे। फिर उसके बाद है इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, मतलब जो भी ऑपकोड आप डाल रहे हो उसका बाइनरी कन्वर्ट करके 8-bit wire पर 8-bit bus पर वो कहां आएगा? सबसे पहले इंस्ट्रक्शन रजिस्टर पर आएगा। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के बाद वो कहां जाएगा? यहाँ इंस्ट्रक्शन डिकोडर एंड मशीन कोड जनरेटर ब्लॉक में आएगा। इस इंस्ट्रक्शन के हिसाब से, इस ऑपकोड के हिसाब से यहां पर एक कोड जनरेट होगा, जो कोड ये टाइमिंग और कंट्रोल को बताएगा कि उसको कौन से यूनिट्स को काम देना है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने कहा कि एड बी करना है तो रजिस्टर बी का डेटा रजिस्टर ए के डेटा के साथ एड करना है। अब अगर आपको इसको एड करना है तो ये इंस्ट्रक्शन डिकोडर इसको टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट को बताएगा कि रजिस्टर बी का डेटा की जरूरत है और एक्यूमुलेटर का जो डेटा है इन दोनों को एडिशन करना है, मतलब ALU की जरूरत है, फ्लैग्स की जरूरत है, टेम्पररी रजिस्टर की जरूरत है और उसके बाद जो डेटा रिजल्ट आने वाला है वो भी एक्यूमुलेटर में सेव होने वाला है। तो ये सब काम कौन करेगा? ये मशीन कोड बताएगा और टाइमिंग और कंट्रोल यूनिट उसको कंट्रोल करेगा, right? So this is the main job of timing and control unit. That is why it is also called as the brain of microprocessor. तो हमारा दिमाग जैसे instructions देता है, खाना खाते वक्त हाथ उठो और रोटी तोड़कर मुंह में डालो, तो ये instruction किसने दिया? अब किसका काम पड़ा है? सिर्फ हाथ का काम है, इसलिए हाथ बराबर आया और उसने बराबर निवाला तोड़ा और मुंह में डाला। तो only this much of portion is being controlled by that timing and control unit or say by the brain of our computer, brain of human mind. So that is being controlled by our brain, and in this all the devices, all the activities are being controlled by this timing and control unit. Isme aur sare signals hai wo hum log dekhenge. Fir aur dusra jo upar red color ka block aapko dikh raha hai, these are interrupt control. What do you understand by interrupt control? जो कभी भी इंटरप्ट आता है, जब कभी भी इंटरप्ट आता है तो सबसे पहले ये इंटरप्ट कंट्रोल को मैसेज आता है कि कोई तो भी इंटरप्ट कर रहा है। इंटरप्ट कर रहा मतलब एक्चुअली क्या करने वाला है? वो
वो माइक्रो प्रोसेसर को बताने वाला है कि मुझे आपसे कुछ काम, कोई भी काम हो सकता है, तो एक्सटर्नल डिवाइसेस हो सकते हैं या बाकी डिवाइसेस। तो ये इंटरप्ट जो है ये 5 प्रकार के इंटरप्ट्स है, ट्रैप, आरएसटी 5.5, 6.5, 7.5 और इंटरप्ट। इसके बाद यहाँ पर एक जो सिग्नल दिख रहा है जो उल्टा दिखाया हुआ है, दैट इज एक्चुअली इंटरप्ट एक्नॉलेज। इंटरप्ट एक्नॉलेज ये सिग्नल माइक्रो प्रोसेसर देता है दूसरे डिवाइसेस को जो इंटरप्ट कर रहा है, कि आपने जो इंटरप्ट किया है वो माइक्रो प्रोसेसर ने एक्नॉलेज किया या उसको समझ में आया है कि आपने किया है, तो उसका सिग्नल जो है वो इंटरप्ट एक्नॉलेज के थ्रू वो डिवाइस को वो भेजता है। तो ये उल्टा जाता है, ये इधर नहीं आता, वो ऑपोजिट एरो होना चाहिए, तो एरो इज रॉन्गली शोन ओवर हियर, ये ऊपर जाएगा। तो इंटरप्ट एक्नॉलेज इज गिवन बाय द माइक्रो प्रोसेसर टू दैट पर्टिकुलर डिवाइस, राइट, इतना समझा। फिर इसके बाद जो है सीरियल इनपुट आउटपुट कंट्रोल। नाउ सीरियल डेटा, अब ये जो 8 बिट का डेटा है मैं बोल रहा हूँ, ये 8 बिट का डेटा हम सीरियली भी भेज सकते या सीरियली ले भी सकते हैं या सीरियली भेज भी सकते हैं, आउट भी कर सकते हैं, ले भी सकते हैं, जैसे हमारे पेन ड्राइव में होता है। तो पेन ड्राइव इज अ सीरियल टाइप ऑफ अ कम्युनिकेशन डिवाइस, मतलब यहाँ से डेटा सीरियली देते हैं, सीरियली लेते हैं। अगर हम लोग सीरियली ना ले तो फिर हमको कितने बिट का लगेगा, 8 बिट का वायर लगेगा, एक बस लगेगी। तो वो कम करने के लिए व्हाट वी हैव डन, वी हैव अ सीरियल इनपुट आउटपुट कंट्रोल। तो यहाँ पर सीरियल इनपुट डेटा यानी डेटा लेते वक्त, सीरियल आउटपुट डेटा मतलब डेटा देते वक्त, ऐसा हम लोग उसको यूज कर सकते हैं। तो दिस इज ऑल अबाउट द आर्किटेक्चर ऑफ 8085, ये है। इसके बाद वाला जो डायग्राम है अपने पास, वो डायग्राम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ आपको स्पेसिफिकली समझ में आता है, दिस इज व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग एक्चुअली यू टू ड्रॉ इन योर एग्जाम्स। तो यहाँ पर जो दिख रहा है ये एक्चुअली है कंट्रोल टाइमिंग और कंट्रोल यूनिट के वायर्स आप लोगों को दिख रहे होंगे, दीज आर सिग्नल्स, सो दे आर गोइंग टू गिव यू पावर्स। तो सभी जगह कंट्रोल और टाइमिंग और कंट्रोल यूनिट के सिग्नल्स भेजे हुए है, और उसके बाद मेन इंपॉर्टेंट जो है टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट, ये हम लोगों ने जो वेवफॉर्म जनरेट, टाइमिंग और वेवफॉर्म वाला जो पोर्शन देखा था वो जनरेट करने का काम ये टाइमिंग और कंट्रोल यूनिट का होता है, ये अभी आप याद रखना। और यहां से एक्चुअल कंट्रोल जनरेट हुए सिग्नल्स उन उन पर्टिकुलर डिवाइसेस को जाते हैं। तो यहां पर कौन से है, यहां पर है क्लॉक आउट, ये क्लॉक आउट किसके लिए दिया है, क्योंकि माइक्रो प्रोसेसर और जो दूसरे डिवाइसेस है, दूसरे जो ICs है, ये सभी ने एक जैसे फ्रीक्वेंसी पे काम करना चाहिए, सिंक्रोनसली काम करना चाहिए, यूनिसन के साथ काम करना चाहिए, इसके लिए वो सिग्नल दिया हुआ है क्लॉक आउट। फिर उसके बाद रेडी सिग्नल है, दिस रेडी सिग्नल इज अगेन दिस इज गिवन बाय द माइक्रो प्रोसेसर टू द डिवाइसेस, राइट। Then we have a control signals like read, write bar, yani these are active low signals. Then we have address latch enable, मैंने आपको बताया है address latch enable का, वहाँ पर एक IC लगी हुई है, उसको control करने का काम address latch enable का है, और हमने timing diagrams में भी वो सब चीजें देखी है। तो please be very cautious about those things and remember all those things kindly. So यहाँ पर वो है ALE है, फिर उसके बाद है आपका आपका ये sorry. ALE है, फिर उसके बाद SO और S1, these are status lines, मैंने आपको एक टेबल दिखाया है जिसमें SO, S1, input output oblique memory bar, इनके कोड के हिसाब से क्या क्या होने वाला है उसका टाइमिंग, तो ये भी है उसमें। तो these are all status line, SO, S0, S1 and input output oblique memory bar. Hold and hold acknowledge, this is only for to access the memory directly, so direct memory access, ये एक अलग आईसी है, और इसको कंट्रोल करने का काम जो करता है दिस, दीज आर टू सिग्नल्स, होल्ड एंड होल्ड एक्नॉलेज। देन वी हैव रिसेट इन एंड रिसेट आउट। रिसेट इन बोला तो माइक्रो प्रोसेसर को रिसेट करने के लिए हमारे पास एक की है रिसेट करने की, वो प्रेस किया तो हमारा माइक्रो प्रोसेसर रिसेट हो जाता है, और रिसेट आउट काय के लिए, ताकि जो पूरे बाकी के डिवाइसेस है वो भी रिसेट हो जाए। इसके बाद दीज आर द सिग्नल्स विच आर बीइंग जनरेटेड बाय टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट। इसको क्लॉक पल्स दी है X1 और X2, इसको सप्लाई दिया है +5 और ग्राउंड, और उसके बाद हमारे पूरे सिग्नल जैसे मैंने आप लोगों को बताया है अभी इसके पहले वाले डायग्राम में वैसे ही सब दिया हुआ है। दिस इज कॉल्ड एज द रजिस्टर एरे, विच इंप्लाइज दैट द रजिस्टर्स आर बीइंग लोकेटेड प्रॉपरली एंड दैट दे आर कैन बी यूज्ड बाय द प्रोग्राम।
सो दिस इज ऑल अबाउट योर आर्किटेक्चर और ब्लॉक डायग्राम ऑफ 8085. ये मैं जो पढ़ा रहा हूँ ये आईसी के अंदर है. आई विल अगेन रिपीट यू फॉर दिस. हमने बताया बी सी डी ई एच और एल ये रजिस्टर्स है. दीज आर 8-bit रजिस्टर्स, मतलब 8-bit का डेटा हम लोग उसमें सेव कर सकते हैं. कोई भी डेटा आप सेव कर सकते हो. दे आर टेम्पररी रजिस्टर्स, इनको जनरल पर्पस रजिस्टर्स बोलते हैं और ये प्रोग्रामर यूज कर सकता है. इसमें से HL पेयर जो है वो स्पेसिफिकली मेमोरी से रिलेटेड वाले इंस्ट्रक्शन में यूज होता है. उसमें हम लोग वो मेमोरी लोकेशन का एड्रेस स्टोर करते हैं. W और Z ये एक टेम्पररी रजिस्टर है, हम लोग इनको यूज नहीं कर सकते. प्रोग्रामर W और Z यूज नहीं कर सकता है. दिस इज फॉर द माइक्रो प्रोसेसर टू यूज, राइट. फिर उसके बाद है स्टैक पॉइंटर, प्रोग्राम काउंटर, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट एड्रेस लैच, फिर उसके बाद एड्रेस बफर और डेटा एड्रेस बफर, ये सब है. फिर एक डेटा लाइन है 8-bit की, जो मैंने ग्रीन कलर की आप लोगों को दिखाई. तो ये अंदर जितना भी दिख रहा है ये 8-bit की इंटरनल डेटा बस है. बस बोला तो 8 वायर्स 8, दैट इज कॉल्ड एज 8-bit. सो ये डेटा ले जाने का काम करता है इंटरनली. फिर उसके बाद है इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, इंस्ट्रक्शन डिकोडर एंड मशीन साइकिल एनकोडिंग. यहाँ पर एक्चुअली वो ऑपकोड को डिकोड किया जाता है. ये ऑपकोड हम लोग लिख रहे हैं हेक्साडेसिमल में, पर जब तक के उसको बाइनरी में पूरा 8-bit पे कन्वर्ट नहीं करता हमारा माइक्रोप्रोसेसर उसको यूज नहीं कर सकता है. तो उसको 8-bit में कन्वर्ट करना पड़ता है. देते वक्त हम हेक्साडेसिमल ही दे रहे हैं, पर वहां पर अंदर एक कन्वर्टर रखा है विच इज गोइंग टू कन्वर्ट दैट ऑपकोड इनटू बाइनरी फर्स्ट. तो बाइनरी पर वो आएगा 8-bit इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, ये डिकोड करेगा, ये टाइमिंग और कंट्रोल यूनिट को बताएगा कि वो सिग्नल जनरेट करो. वो सिग्नल जनरेट करेगा और उस हिसाब से काम होगा. फिर उसके बाद एक्यूमुलेटर, एक स्पेशल काइंड ऑफ जनरल पर्पस रजिस्टर है, स्पेशल रजिस्टर है, हर काम एक्यूमुलेटर करने वाला है, इसीलिए उसको एक अलग जगह पे रखा हुआ है. उसका प्राइमरी डेटा जो अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन है उसका 8-bit डेटा बाय डिफॉल्ट हमारा कहाँ होना चाहिए, एक्यूमुलेटर में होना चाहिए. और है हमारा टेम्पररी रजिस्टर. फिर इंटरप्ट कंट्रोल दिया है, ऊपर सीरियल इनपुट आउटपुट कंट्रोल दिया है. सो दिस इज ऑल अबाउट योर आर्किटेक्चर एंड ब्लॉक डायग्राम ऑफ 8085. So now I am going to stop my sharing and I expect you to question if you have any questions on that note. Thank you very much for joining and I will be uploading this on YouTube also. Kindly be there on YouTube, share it, comment anything if you need to ask. And make sure that you will be attending these classes. Thank you very much. Have a nice time. Stay home, stay safe, and take care. Bye. See you soon.